जंगल बिल्कुल शांत था, लेकिन आज की रात कुछ अलग थी। घने जंगल के ऊपर काला आसमान छाया हुआ था। बड़े बड़े बादल एक दूसरे से टकरा रहे थे, जैसे आसमान में कोई लड़ाई चल रही हो। तेज हवा पेड़ों को झुला रही थी, लंबी लंबी शाखें हवा के साथ हिल रही थी और पत्तों की सरसराहट पूरे जंगल में गूंज रही थी। कभी कभी तेज बिजली चमकती और एक पल के लिए पूरा जंगल रोशनी से भर जाता, फिर सब कुछ फिर से अंधेरे में डूब जाता। इस जंगल के बीच एक पुराना और बहुत बड़ा पेड़ था। उस पेड़ को जंगल के सब जानवर राज वाला पेड़ कहते थे। कोई भी जानवर रात के वक्त उस पेड़ के पास आने की हिम्मत नहीं करता था। कहते थे कि उस पेड़ के नीचे जो पुरानी जादुई ताकत छुपी हुई है। आज रात हवा और भी तेज चल रही थी, जैसे जंगल किसी बड़ी घटना का इंतजार कर रहा हो। उसी बड़े पेड़ की एक ऊंची शाख पर एक छोटा सा बंदर बैठा हुआ था। उसका नाम था मिंकू। मिंकू एक चंचल लेकिन बहुत होशियार बंदर था। उसकी आंखें बड़ी और चमकदार थीं और उसकी लंबी पूंछ शाख से लटक रही थी। लेकिन आज मिंकू बिल्कुल चुप था। उसकी आंखें नीचे जंगल के मैदान पर टिकी हुई थी। जैसे ही बिजली चमकी, मिंकू ने नीचे कुछ ऐसा देखा जिससे उसका दिल जोर से धड़कने लगा। नीचे जमीन पर जंगल का सबसे ताकतवर जानवर खड़ा था, एक बड़ा सा शेर। उसका नाम था शेरू। शेरू जंगल का राजा माना जाता था। उसकी सुनहरी फुल बिजली की रोशनी में चमक रही थी और उसकी गहरी अंबर रंग की आंखें अंधेरे में भी चमक रही थी। लेकिन आज शेरू के चेहरे पर गुस्से की जगह डर था। शेरू जोर जोर से दहाड़ रहा था, लेकिन उसकी दहाड़ में अजीब सी बेचैनी थी। मिंकू ने ध्यान से देखा और जो उसने देखा उससे उसका मुंह खुला का खुला रह गया। शेरू के पंजे धीरे धीरे पत्थर बन रहे थे। हाँ, शेरू का नीचे का हिस्सा धीरे धीरे पत्थर में बदल रहा था। उसके पंजे बिल्कुल पत्थर जैसे सख्त हो चुके थे। पत्थर की लकीरें उसकी टांगों पर ऊपर की तरफ फैल रही थी, जैसे कोई अदृश्य जादुई ताकत उसे पत्थर